अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल स्पाइसी फूड्स किचन। आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी शेयर नहीं करने वाली, बल्कि आपको चूल्हा साफ करने का तरीका बताऊंगी। ज्यादातर घरों में देखा गया है सफाई हर तरह से कर लेते हैं, जब चूल्हे की बात आती है तो जान छुड़वाते हैं। ज्यादातर घरों में देखा गया है सफाई हर तरह से कर लेते हैं, जब चूल्हे की बात आती है तो जान छुड़वाते हैं। लेकिन आज मैं आपकी टेंशन दूर करने वाली हूँ, क्योंकि चूल्हा लोगों से अच्छी तरह साफ नहीं होता। जितने भी जिद्दी दाग हो, चिकनाई हो, वो मिनटों में खत्म हो जाएगी। जो औरतें डेली चूल्हे को रगड़ती हैं, लेकिन चूल्हा फिर भी गंदे का गंदा रहता है, इसी वजह से वो चूल्हा साफ करना छोड़ देती हैं। तो आज मैं आपको चूल्हा साफ करने का एक ऐसा टोटका बताऊंगी जो आप इजीली डेली साफ कर सकते हैं। आज मैं ऐसी टिप्स लेकर आई हूँ कि आप लोग मुझे दुआएं देंगे। ये जो टोटका है बहुत ही सस्ता है। ये सब चीज़ें आपको अपने किचन में मिल जाएंगी, बगैर किसी केमिकल के चूल्हा साफ करके दिखाऊंगी। वीडियो को पूरा देखने से पहले काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले इसके स्टैंड वगैरह उतार लेती हूँ। अब एक बाउल में तेज गर्म पानी, 2 चम्मच सर्फ, जो भी आपके घर में मौजूद हो उसको अच्छी तरह मिक्स कर लूंगी। सर्फ जो है दाग धब्बे उतारने में हमारी मदद करेगा। अब यही पानी थोड़ा थोड़ा करके चूल्हे के ऊपर डाल दूंगी। अब एक कुची जो नॉर्मली हर घर में मौजूद होती है, इस पर साबुन लगाकर इसको इसके ऊपर आस्ता आस्ता रगड़ूंगी। और आप लोग देख सकते हैं मेरा जोर बिल्कुल नहीं लगा। आप लोग देख सकते हैं ये इजीली दाग धब्बे उतर रहे हैं। कितने जिद्दी दाग थे जो मिनटों में खत्म हो रहे हैं। अब इसको नरम से कपड़े के साथ साफ कर लेती हूँ। अब मैं इसके ऊपर 1 चम्मच भरकर मीठा सोडा डालकर नींबू की मदद से आस्ता आस्ता इसको रगड़ लूंगी। अब मैं आपको कपड़े की मदद से चूल्हा साफ करके दिखाती हूँ। लास्ट में आप लोग देख सकते हैं चूल्हा कितना गंदा मैला कुचैला था, जो कि मैंने सिर्फ सर्फ और मीठा सोडा नींबू की मदद से साफ किया है। ये टोटका मैं सिर्फ आप लोगों की टेंशन दूर करने के लिए लेकर आई हूँ। और आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से चूल्हा कितना चमक गया है। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो हमें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज।